another day, another vehicle। आज पैट वर्कशॉप पे मौजूद है मिलिट्री व्हीकल विलीज 1952 जो कि कुछ इस कंडीशन में हमारे पास है। इसमें इस वक्त टोयोटा का डीजल इंजन 2.4 लीटर जो है वो डला हुआ है और साथ साथ इसमें कुछ मॉड्स जो हैं वो इसके फ्रंट एंड रेयर डिफरेंशियल में भी ऑलरेडी हुए हुए हैं। फॉलोइंग द प्रोसेस सबसे पहले स्टार्ट करेंगे व्हीकल डिसमेंटलिंग से। Dismantled into tiny pieces। कितने सारे पार्ट्स हैं, मिलिट्री व्हीकल है क्योंकि। और एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हो सकती है वो ये केस है, क्योंकि बहुत ही नायाब है आज के टाइम पे और प्रॉब्ली इसका ये ओरिजिनल ब्यूटीफुल गन और इसके एमओ बॉक्सेस भी हैं। के नीचे है और फ्यूल टैंक ड्राइवर सीट के नीचे होता है। बहुत ही खूबसूरत प्योर मिलिट्री। विलीज को डिसमेंटल करने के बाद हमें अंदाज़ा हुआ है कि इसमें एक चीज़ बहुत ही मेजर जो है वो आउट है एंड दैट इज़ दिस ड्राइविंग शाफ्ट। आप देख सकते हैं कि पिछले डिफरेंशियल की पोजीशन किधर है और शाफ्ट की पोजीशन आते आते जो है वो किधर कन्वर्ट हो रही है ना। जीप की बॉडी स्क्रैच से होना शुरू हुई है और इसमें से जितनी भी चीज़ें थी वो रिमूव करना शुरू की हैं। बेहद क्वांटिटी में जो है वो पॉलीगेट्स और दीगर लेयर्स जो है वो क्लियर ऑफ की गई हैं गाड़ी से। देख सकते हैं आप लोग अभी भी इस पर जो है वो थिक लेयर जो है ना अभी भी इस पर मौजूद है, जो कि और जो है वो स्क्रैप करने के बाद उतारी जाएगी। ये यहाँ पर चल रहा है कि इसकी पॉलीगेट की गाड़ी से मेजॉरिटी इशू यही है हमारे यहाँ कि गाड़ियाँ स्क्रैप तो की जाती हैं लेकिन उनको वापस बनाने के टाइम पर जो है वो पूरी गाड़ियाँ इतने थिक पॉलीगेट से बना दी जाती हैं, जिसका रिज़ल्ट ये होता है।
खासा हेवी पीस है ये कितना सा, तो जब ये पूरी गाड़ी पे होगा तो कितना जो है वो एक्स्ट्रा वेट गाड़ी कैरी कर रही थी अपने साथ। ये सब पॉलीगेट है। ये गाड़ी जो अच्छी लग रही थी शक्ल से थोड़ी बहुत भी, तो वो इस वजह से लग रही थी कि ये आर्टिफिशियली तैयार की गई थी। और अब इसके से जब सब उतारा है तो ये इसके अंदर सीट फ्रेम की रिस्टोरेशन से हम लोग फारिग हो चुके हैं और फ़िलहाल इसको स्क्रैप करके और इस पर जितनी भी लेयर्स थी पेंट की हो या कोटिंग्स हो वो सब रिमूव की गई है। और उसके बाद जो है वो प्राइमरी कोट इस पर अभी वक्ती तौर पे कर दिया गया है। लेटर ऑन प्लान कुछ ऐसा है कि इसको हम रीइंफोर्स करेंगे, बिल्ड करेंगे फ्रेम को और स्ट्रॉन्ग करेंगे और उसके बाद जो है गाड़ी कंप्लीट करना शुरू करेंगे। हम गाड़ी जो है बॉडी की जो बिल्कुल सेंटर में आती है, क्योंकि एक तरीके से बेस है बॉडी की, वो हम रिप्लेस करेंगे, जिसके लिए पहले जो है पुरानी जो लगी हुई है वो कट करेंगे। अच्छा, इसका रीज़न ये है कि ये पहले भी बहुत दफ़ा बिल्ड हुई हुई है गाड़ी, ऑफकोर्स 40s का मॉडल है और जिसकी वजह से गाड़ी पे जो है इसकी ऑलरेडी अच्छी खासी पीसिंग हुई हुई थी। तो अब हम उस पीसिंग को और फर्दर जो है वो नहीं चलाएंगे, जब तक इसका काम था सही था। अब हम ये पूरा पीस जो है वो कट करके निकालेंगे और इसकी जगह नई गाड़ी जो है वो बना के डालेंगे। की हमारी फ्रंट लोअर शीट जो है वो आ चुकी हैं और ये बेयर मेटल शीट्स आई थी ऐसी स्ट्रेट बिल्कुल, और इनको जो है फिर हैंड क्राफ्टेड जो है वो इस शेप का बनाया गया। क्या बन रहा है हमें? ये उसका फाइंडर का पीस बनना है। ये बड़ी पूरे नया पीस बन के लगेगा, ज़बरदस्त। तो आज ये किस गेज की चादर में? 20 गेज की। ये पीस पूरा हम रिमूव कर चुके हैं इस साइड पर, क्योंकि वो शीट बहुत ज़्यादा ख़राब थी, बहुत डेंस थे उसके ऊपर। तो वो हल करते करते इन दी एंड हल यही होता है कि उस पर जो है वो वैसे ही पॉलीगेट की कोटिंग की जाती है जैसे पहले थी। अभी भी आपको जो इसका एक पीस रहेगा इस पर डेंट्स दिखने होंगे कि कितने डेंट्स हैं इसके। ये पीस भी कट करके निकाल लें और फिर ये पूरा रेयर फेंडर पीस जो है वो हैंडमेड तैयार किया गया है, जो कि ये रखा है, ये इसकी रिप्लेसमेंट है। रेयर फेंडर भाई विलीज का हमारा माशाल्लाह नया पीस बन के लग चुका है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सॉलिड। रिप्लेस नहीं करेंगे क्योंकि इसकी कंडीशन उस वाले फेंडर से बहुत बेहतर है और कहीं से ये जो है वो गला हुआ नहीं है, कहीं से वीक नहीं है, बिल्कुल सॉलिड है, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है।
सिर्फ एक चीज़ है वो उसके ऊपर ले रहे थे, वो इंशाल्लाह हम डेंटिंग से सारी दूर कर देंगे। इसके अलावा हमारा ये पैनल बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, इसको किसी किस्म की जो है वो रिप्लेसमेंट की ज़रूरत। से कंप्लीट होने के बाद डेंटिंग वर्क अभी हम लोग जो है वो फर्दर वापस इसकी बॉडी मेंटल कर रहे हैं फ्रेम, ताकि एक बार फिर नीचे से डिटेल में जो है वो इस पर काम किया जाए। नीचे जैसे आप लोग देख सकते हैं फ्रंट का जो जितना फ्लोर था वो अल्हम्दुलिल्लाह न्यू बन के डाला हुआ है।